क्या आप जानते हैं हमारे भारत देश के अंदर एक ऐसा झरना है जिसकी एक भी बूंद पापी व्यक्ति के ऊपर नहीं गिरती। आप पास जाओगे बूंद आप पे गिरेगी ही नहीं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ वसुंधरा झरने की, जो उत्तराखंड में स्थित है। बद्रीनाथ धाम से यह झरना 8 किलोमीटर दूर है और बड़ा ही अनोखा झरना है। यह जलधारा 400 फीट ऊपर से गिरती है और खास बात यह है कि इस झरने का पानी किसी भी पापी व्यक्ति के ऊपर नहीं गिरती, बल्कि जो भी अच्छे और पुण्य कर्म करने वाले व्यक्ति रहते हैं उसी पर इस झरने का पानी गिरता है। अगर एक भी बूंद आप पे गिरे तो समझ जाइए आप एक पुण्य आत्मा है। श्रद्धालु बहुत दूर दूर से आते हैं और इसके नीचे खड़े होते हैं और ऐसा भी माना जाता है यह जल बहुत से औषधियों को मिलके उनको छू के उनमें से गुजरती है, जिससे यह जल जिस पे भी गिरती है कोई व्यक्ति हमेशा के लिए निरोगी रहता है।